विंटर आ गई है। तो इस मौसम में सर्दी, खांसी और खांसी से हमारे गले में होने वाले दर्द से छुटकारा कैसे पाए दोस्तों। तो इसके लिए मैं आपके लिए एक सिरप लेके आई हूँ। ये होम रेमेडी है, तो आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। जिस प्रकार हमारा बाहर सिर्फ कफ सिरप मिलता है, उसी प्रकार से ये दवाई मैं आपको बना के दिखा रही हूँ। इससे आपको जो सर्दियों में सर्दी खांसी जुकाम होता है, उससे आप आसानी से छुटकारा पा सकेंगे। तो फ्रेंड, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन को ज़रूर क्लिक करें। अगर आपको पसंद आती है तो लाइक कमेंट ज़रूर करें। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ अजवाइन के पत्ते ले लिए हैं। इसकी जगह पे आप साबुत अजवाइन भी ले सकते हैं। थोड़ी सी काली मिर्ची ली है। मैंने यहाँ गुड़ ले लिया है और गुड़ को मैंने पीस लिया है। ये अदरक है और अदरक को मैंने कद्दूकस करके रख दिया है, यानी ग्रेट कर लिया है। और अदरक को आप मिक्सी में ना पीसे, ग्रेट ही करें। और इसको निचोड़ कर मैंने अदरक का पानी जो है निकाल दिया है। यानी जितनी अदरक है का पानी निकलेगा, उसका हाफ आपको, सॉरी, उसका डबल आपको गुड़ लेना है। यहाँ आधी कटोरी गुड़ जो है मैंने एक पैन में डाल दिया है। अब इसमें जो हमारा अदरक का जो जूस निकला है, 1/4 कटोरी निकला था, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब क्या करेंगे, जो ये हमारे पत्ते हैं इनको मैंने धोकर इसमें डाल दिया है और इसी में मैंने 2 से 3 चम्मच पानी भी साथ में ऐड कर दिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। इसी में मैं आधा चम्मच हल्दी लूँगी। हल्दी हमने इसमें क्यों डाली है? हल्दी क्या होती है? एंटीबायोटिक होती है और वो जो हमारे गले में खराश के कारण दर्द हो जाता है, उससे हमको ये राहत दिलाती है। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और बिल्कुल 10 से 15 मिनट तक इसे चलाते रहेंगे, जिससे कि हमारा गुड़ जले नहीं और जो काली मिर्च है, अजवाइन है और हल्दी, इन सब का टेस्ट एक हो जाए। और दोस्तों, मैंने यहाँ गुड़ जो लिया था वो देसी गुड़ था। आप इसकी जगह पे जो बाज़ार में गुड़ मिलता है वह भी यूज़ कर सकते हैं। और देखिए, मैंने एक छलनी ले ली है और इसे ठंडा करके मैंने इसे छलनी से छान लिया है। और पत्तों की जगह पे आपके पास अगर पत्ते नहीं हो तो आप अजवाइन भी यूज़ कर सकते हैं। 1 चम्मच के करीबन अजवाइन डाल दें। ये देखिए छन गया है ये मेरा। और इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपको इसे डेली का डेली बनाना है। आप इसे 10 से 15 दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। यानी आपको क्या करना है, यह 1 चम्मच लेना है, लेकिन ध्यान रखें इसके बाद पानी आपको बिल्कुल भी नहीं पीना है 1 घंटे तक। छोटे बच्चों को आप इसका आधा चम्मच दें और बड़े जो हैं वो इसका 3 बार, यानी दिन में 3 बार इसको यूज़ करें। इससे आपकी जो खांसी जुकाम, जो आपके अंदर कफ होगा, वह बिल्कुल बाहर आ जाएगा, बाहर निकल जाएगा और आप जो पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। यानी हमारे एक कफ सिरप जो है बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देखिए, इसे 1 चम्मच बिल्कुल बिना पानी के साथ ना लें और इसके ऊपर पानी भी ना पिएं, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।